क्या आपके गाड़ी के स्टीयरिंग में से भी कुछ ऐसी आवाज़ें आती हैं? अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ एक नया इशू और एक नए इशू के साथ उसका सोल्यूशन मैं लेके आया हूँ। स्टीयरिंग का प्रॉब्लम, जब आप टर्न करते हैं स्टीयरिंग को लेफ़्ट और राइट, मेरी गाड़ी में स्पेसिफिकली लेफ़्ट पे एक नॉइज़ आती थी जो कि एक्सट्रीम लेफ़्ट आप जब ले लेते हैं तो एक एक बीप करके, एक टक करके एक आवाज़ आती है जो कि बड़ी अनोइंग होती है सम टाइम। और एक परेशान कुन बात भी है कि कहीं कुछ चीज़ टूटी हुई तो नहीं है, कहीं कोई चीज़ ऐसी तो नहीं है कि मैं टर्न लूँगा और टूट जाएगी और टायर निकल जाएंगे और पूरा सस्पेंशन गिर जाएगा। ऑल्दो मेरे पास इस सब चीज़ों की नॉलेज नहीं है, लेकिन मैंने थोड़ी सी रिसर्च की और ये इशू आया मुझे 2 महीने पहले। 2 महीने पहले ये इशू आने के बाद गाड़ी मैंने काफ़ी चलाई और नोटिस किया कि सिर्फ लेफ़्ट साइड पे एक नॉइज़ आती है एक्सट्रीम लेफ़्ट करने के बाद। यकीनन ये बहुत सारी गाड़ियों में आती है, ये स्पेसिफिकली करोला के लिए नहीं है कुछ। और इस गाड़ी को मैंने काफ़ी लोगों को दिखाया, तो जितने जितने शोरूम्स पे, जितनी वर्कशॉप्स पे मैंने इसको दिखाया, उसमें एक ही बात समझ में आ रही थी कि आपका एक्सेल ख़राब हो गया है, आपका सस्पेंशन में कोई मसला है, आपके स्विंग आर्म्स में कोई मसला है, जो कि जिस पे सस्पेंशन लगा होता है। मुझे नहीं पता उनके सबके बारे में। जब मैं एक नॉर्मल सी वर्कशॉप थी उस पे जाके दिखाया तो उस पर काफ़ी रश हो रहा था। मैंने एक पर्सनल नोट पे एक शख्स से पूछा कि ये इसमें इशू हो क्या रहा है, मुझे सही सही बताओ, क्योंकि मैं अब तक बहुत सारे लोगों को दिखा चुका हूँ। तो उसने चेक की गाड़ी और उसको 10 मिनट लगे इसको डायग्नोस करने के लिए कि आवाज़ आ कहाँ से रही है। वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ओके, ये आपने बोनट खोला। बोनट खोलने के बाद लेफ़्ट जो कि गाड़ी का राइट है, राइट आपका राइट जो कि गाड़ी का लेफ़्ट है। जब मैं लेफ़्ट टर्न ले रहा था तो इस वाले शॉक एब्जॉर्बर से, ये आपका हिडन होता है यहाँ इस जगह, जब आप टर्न लेते हैं ये पूरा सस्पेंशन नीचे जाता है और जब आप टर्न लेते हैं इस जगह ये शॉक एब्जॉर्बर भी ट्विस्ट होता है। ये केस है आपकी गाड़ी में और आप टर्न करते हैं और ये नॉइज़ आती है, तो इस जगह जाके आप ज़रूर देखिएगा। आप बस मेक श्योर करें कि किस एंगल पे जाके ये नॉइज़ आती है और किस जगह से आ रही है, सुन के ज़रूर देखिएगा उसको। तो मैं अब आपको कुछ क्लिप्स मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, मैं थोड़ी सी डिटेल में इसकी क्लिप दिखाऊंगा जो कि मैंने इस इशू को रिजॉल्व होने से पहले ली थी। तो वो आप क्लिप्स देखें, आपको खुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि किस लेवल की नॉइज़ है और किस किस डिग्री पे जाके, स्टीयरिंग की डिग्री पे जाके वो आती है।
ओके, ये WD-40 है जो आपको शॉक एब्जॉर्बर के ऊपर डालना है। सिंपल सी चीज़ है, रिलीजिंग एजेंट है। ये मैं ख़रीद के लाया। थोड़ा शेक करें। तो करके आपको दिखाता हूँ। ये जो जगह है शॉक एब्जॉर्बर आपको नज़र आएगा जब आप क्लोजली चेक करेंगे। इसमें थोड़ा सा गैप होता है क्योंकि ये स्प्रिंग है। आप इसको शेक करें और इस जगह थोड़ा सा स्प्रे करें। दैट्स इट। WD-40 डालने के बाद गाड़ी के स्टीयरिंग का रिस्पॉन्स मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एक्सट्रीम राइट, जिसमें नॉइज़ नहीं आती थी, एक्सट्रीम लेफ्ट, एक्सट्रीम राइट, एक्सट्रीम लेफ्ट, सेंटर, लेफ्ट, कोई नॉइज़ नहीं है, लेफ्ट से एक्सट्रीम राइट, एक्सट्रीम लेफ्ट। लंबी वीडियो देखने और बनाने में मेरी खुद जान जाती है, लेकिन एक नेसेसरी स्टेप्स जो दिखाने थे वो मैं आपको दिखा चुका हूँ। वीडियो और मज़ीद मैं शेयर करूँगा इंश्योरेंस के बारे में, तो स्टे ट्यून्ड रहिएगा। कोई नॉइज़ नहीं है, अब ट्राई करके देखें, माइट भी पॉसिबल आपके लिए हेल्पफुल हो। शुक्रिया।